अस्सलाम वालेकुम। हाय व्यूअर्स, कैसे हैं आप। आज मैं आपको बताऊंगा लैपटॉप के टूटे बटन कैसे लगाते हैं। ये मेरे पास एक कीबोर्ड है, मैं इसके बटन लगाकर आपको दिखाऊंगा। इसके कुछ बटन टूट चुके हैं। मेरे पास एक पुराना कीबोर्ड है, इससे बटन निकालेंगे। यहाँ मैच वाला बटन निकाल लेते हैं। बटन निकाल दिया है, इसको साइड पर रख देते हैं। ये लॉक निकाल लिया मैंने, रबड़ ये बहुत ज़रूरी होता है। अब लॉक निकाल लेते हैं। आपने बिल्कुल आराम से निकालना है, कोई जल्दी नहीं करनी, क्योंकि अगर ये टूट गया तो आपका काम नहीं बनेगा। अब इसमें लगाकर दिखाता हूँ आपको। ये लॉक मैंने लगा दिया है। ये रबड़ भी लगा देते हैं, क्योंकि अगर ये नहीं होगा तो आपका बटन काम नहीं करेगा। आपने बटन ऊपर रख के हल्का सा प्रेस करना है। ये मैंने बटन बिल्कुल काम कर रहा है। ये मजबूती से जुड़ गया है। इसी तरह मैं आपको अब दूसरा बटन लगा कर दिखाऊंगा। फिर इससे कोई बटन निकाल लेते हैं। ये एस वाला निकाल लेते हैं। ये मैंने बटन निकाल दिया है। रबड़ भी निकाल लेते हैं। आपने लॉक बिल्कुल आराम से निकालना है, कोई जल्दी नहीं करनी। लॉक निकाल दिया है मैंने। अब इसमें ये इसका हिंज थोड़ा सा टेढ़ा है, इसको सीधा कर लेते हैं पहले। अब इसके ऊपर लॉक लगा लेते हैं। ये लॉक हमारा लग चुका है। अब इसके ऊपर बटन चिपका देते हैं। ये बटन लगा, ये भी बिल्कुल मजबूती से जुड़ गया है। इसी तरह आपने एक एक करके सारे बटन लगाने हैं। आपने कोई जल्दी नहीं करनी, क्योंकि जल्दी में काम ख़राब हो जाता है। मज़ीद ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें, ताकि इससे फ़ायदा आपके दोस्त भी उठा सकें। उम्मीद करता हूँ हमारी वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।